हेलो नमस्ते दोस्तों, आज का ये हमारा वीडियो उनके लिए है जिनके मीडिया साउंड प्रॉब्लम आ रहा है। यानी कि आप कोई वीडियो देख रहे हैं उसमें आपका साउंड नहीं आ रहा है और आप इससे परेशान हैं, तो आप सही वीडियो पर आए हैं। बिना ऐप के इंस्टॉल किए मैं आपको सेटिंग से ये प्रॉब्लम कैसे ठीक होगा ये मैं आज इस वीडियो में बताऊंगा और 100% आपका ये प्रॉब्लम सही हो जाएगा, वो भी सेटिंग से। आप बिना ऐप के इंस्टॉल किए मैं आपको बताऊंगा, ठीक है दोस्तों। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। मैं हूं राकेश कुशवाहा, आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल टेक क्विक में। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। यहाँ पे आपको सबसे पहले सेटिंग ओपन कर लेना। मैं कोई टाइम पास नहीं करूँगा, आपको डायरेक्ट मैं बताऊँगा कि कैसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना है और ऐप वाले ऑप्शन में आ जाना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है। यहाँ पे आपको पहले सर्च वाले ऑप्शन पे जाना है और यहाँ फ़िल्टर के ऑप्शन पे जाना है और यहाँ पे शो सिस्टम ऐप पे क्लिक कर देना है और ओके कर देना है। और उसके बाद यहाँ पे सर्च करना है SOUND साउंड सर्च करना है और साउंड पिकर के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे स्टोरेज वाले ऑप्शन पे जाना है और यहाँ पे क्लियर चेस कर देना है और क्लियर डाटा करके आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और यहाँ पे एक और काम बच गया है, यहाँ पे आपको फिर से साउंड सेलेक्ट करना है, साउंड यानी कि सर्च करना है और यहाँ इस वाले ऑप्शन पे कर देना है क्लिक और नीचे फिर से स्टोरेज पे जाके यहाँ पे क्लियर चेस करके क्लियर डाटा कर दीजिए, यानी आपका प्रॉब्लम 100% सही हो जाएगा। तो आज का वीडियो बस इतना ही। अगर आपका ये प्रॉब्लम सही नहीं हो पाता है तो आपका अगर सैमसंग का फ़ोन है तो आप अपने कोई भी फ़ोन हो तो आप अपने कस्टमर केयर पे फ़ोन धराइए, वहाँ पे अपने बारे में बताएं कि क्या क्या प्रॉब्लम आ रहा है और वहाँ पे आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और अगर आपका सैमसंग का फ़ोन है तो मैं ये नंबर दे रहा हूँ, मेरे स्क्रीन पे शो कर रहा है, तो इस पे नंबर पे फ़ोन कीजिए और आपका 100% प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा।